विशाल लहरें, समुद्र की लहरें। आप देख सकते हैं कि समुद्र की लहरें दबादब निरंतर सालों से, करोड़ों सालों से इसी प्रकार बह रही हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए। विशाल। ये लो अनु, हेलो हेलो, पहले में डाल रहा है। ये वाली जो है लंबी कर दी, आगे डाल, थोड़ा सा मेरी बात मानो। ये ऐसे, ये लो, ये वही है, इसमें एक छोटा सा है ना, इसके रखना मत आप। आ रही है। वहाँ से आओ, चलते हुए आ जाओ पहले हो। अब धीरे धीरे आओ। लहरें आ रही होती है, पीछे ले जाएंगी मुझे। 1 सेकंड नहीं लगेगा, है ना।